अस्सलामुअलैकुम। आज शेयर करेंगे शानदार रेसिपी। आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार क्रिस्पी आलू से स्नैक्स बनाना बताएंगे, जिसे बनाना है अब बहुत ही है आसान। मज़ेदार स्नैक्स क्रिस्पी कैसे बनाए, चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। 3 आलूओं को हमने उबाल लिया है, ठंडा करने के बाद कद्दूकस किया है। 1 चाय का चम्मच सुरख मिर्च पीसी हुई शामिल करेंगे। काली मिर्चें पिसी हुई आधा चाय का चम्मच शामिल कर लेते हैं। नमक का 1.5 चाय का चम्मच शामिल करेंगे। चाट मसाला 1 चाय का चम्मच शामिल करेंगे। चाट मसाले से बहुत मज़े की फीलिंग बन के तैयार हो जाएगी। सब्ज़ धनिया बारीक कटिंग किया हुआ थोड़ा सा शामिल कर लेते हैं। तमाम चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे ताकि मसाले अच्छी तरीके से आलू के साथ मिक्स हो जाएं। तमाम चीज़ें अच्छी तरीके से मिक्स हो चुकी हैं। बेहतरीन तरीके से फिलिंग हमारी बन के तैयार हो चुकी है। अब ब्रेड की कटिंग करेंगे। नमकीन ब्रेड लिया है जिसके किनारे कटिंग करेंगे। किनारे क्योंकि हार्ड होते हैं, इन किनारे को ब्रेड गम्स बना के तैयार करेंगे। अब इसे बेलने की मदद से बेलेंगे। बेल चुके हैं हम ब्रेड को। अब इसे फिलिंग से कवर कर देंगे। भर भर के आलू की फिलिंग इस पे लगा देंगे। अच्छी तरीके से लगानी है आलू की फिलिंग। अच्छी तरीके से हमने आलू की फिलिंग लगा ली है। अब इसे रोल करेंगे। दबाते हुए हमने रोल की शेप देनी है। घुमाते हुए फराते हुए इसे रोल की शेप दे लेते हैं। अब मैं घुमा रही हूँ, अच्छी तरीके से रोल की शेप आ चुकी है। 1 इंच के फासले पे हमने कटिंग करनी है। तमाम स्नैक्स ऐसे ही कटिंग कर लेने हैं। तमाम स्नैक्स हमारे कटिंग कर लिए हैं। स्टिक को मैंने पानी में डुबो के रख दिया था 2 मिनट के लिए। 2 मिनट के बाद ये स्नैक्स कटिंग किए हुए इसमें परो देंगे। अच्छी तरीके से परोने हैं, जहाँ पे जोड़ ख़त्म होता है वहीं से स्टार्ट करेंगे। 5 मैंने स्नैक्स इसमें परो दिए हैं। बेहतरीन तरीके से हमारी स्टिक बन के तैयार हो चुकी है। तमाम स्टिकें मैंने ऐसे ही तैयार कर ली हैं। अब मैंने लिया है आधा कप मैदे का। मैदा एक बाउल में शामिल कर देंगे। थोड़ी सी सुरख मिर्चें शामिल करेंगे। थोड़ा सा मैं नमक शामिल कर लेती हूँ। तमाम चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी शामिल करेंगे। इसका लिक्विड सा तैयार करेंगे। ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। आधा कप मैदे में मैंने 1 कप भर के पानी का इसमें शामिल कर दिया है। अच्छी तरीके से मैदे को घोल लिया है। इतना गाढ़ा होना चाहिए। बेहतरीन तरीके से मैदा घुल चुका है पानी के साथ। बेहतरीन तरीके से हमने मैदे को घोल लिया है। अब एक स्नैक्स उठाएंगे, इसे डिप करेंगे मैदे के घोल में। अच्छी तरीके से डिप करना है। तीनों तरफ से अच्छी तरीके से मैंने कवर कर लिया है। ब्रेड गम्स में थोड़े से तिल डाल लेते हैं। अगर आपको तिल पसंद है डालिएगा, अगर नहीं पसंद तो कोई इशू नहीं। ब्रेड गम्स के साथ तिलों को मिक्स कर लेते हैं। मिक्स कर लिया है तिलों को ब्रेड गम्स के साथ। अब एक स्नैक्स उठाएंगे, इसे डिप करेंगे ब्रेड गम्स के साथ। हाथ की मदद से अच्छी तरीके से घुमाते हुए फराते हुए तमाम ब्रेड गम्स इस पर लगा देंगे। बेहतरीन तरीके से हमने लगा लिया है। तमाम स्टिकें हमने ऐसे ही तैयार कर ली हैं। माशाल्लाह थोड़े से आलूओं से कितने सारे स्नैक्स बन के तैयार हो चुके हैं। ऑयल को हमने गर्म होने के लिए रख दिया था चूल्हे पे। गर्म होने के बाद स्नैक्स एक एक उठाएंगे, फासले फासले पे इसे डाल देंगे। कलर चेंज होने के बाद इसे उल्ट पुल्ट करते हुए प्यारा सा कलर देना है। दरमियानी आग पे इसे फ्राई करेंगे ताकि स्नैक्स जल भी ना जाएं और प्यारा सा कलर आ सके। अगर आप हमारी वीडियो पसंद करते हैं, सब्सक्राइब करें, लाइक करें ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। माशाल्लाह प्यारा सा कलर आ चुका है हमारे स्नैक्स का। मज़े की खुशबू आ रही है। बेहतरीन तरीके से हमारे स्नैक्स बन के तैयार हो चुके हैं। कम बजट में मज़ेदार स्नैक्स बन के तैयार हुए हैं। माशाल्लाह ऊपर से कितने क्रिस्पी हैं। अब मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। और अंदर से उतने ही सॉफ्ट हैं और खाने में तो बहुत मज़ेदार हैं। माशाल्लाह बहुत मज़ेदार बन के तैयार हुए हैं। बनाना तो बनता है, आपने एक दफ़ा ट्राई ज़रूर करना है। फाइनल लुक ये है। अल्लाह हाफिज़।